आज हम करने वाले हैं एक इफ़ेक्टिव रेसिपी फॉर एस्थमेटिक कफ कोल्ड इरेगुलर मेंसेस एंड पीएमएस इश्यूज़ के लिए। तो आइए हमारे कैफेटेरिया में जहाँ पे हम रेसिपी प्रिपेयर करेंगे। तो इसके लिए हमने जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ करने हैं, आजकल के मौसम में जब मानसून्स हैं जहाँ पे बहुत वायरल चल रहा है और लोगों को कफ कोल्ड बहुत जल्दी आ रहा है, और आजकल के लाइफस्टाइल में जिनको इरेगुलर मेंसेस हैं, पीसीओडी की वजह से पीएमएस इश्यूज चल रहे हैं, उसके लिए बहुत इफ़ेक्टिव रेसिपी है। उसके लिए आपने क्या क्या यूज़ करना है। सबसे पहले इसमें हमने पानी को पहले गर्म कर लिया हुआ है और इसमें हम डालेंगे सिनेमन का एक छोटा स्टिक डाल सकते हैं। श्रीलंकन सिनेमन जो है वो ज़्यादा इफेक्टिव होती है, बिकॉज सिनेमन जो है वो हमारे इंसुलिन मेंटेनेंस में हेल्प करती है, और जिन लोगों को पीसीओडी का इशू रहता है उसमें इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है, जिसमें सिनेमन बहुत हेल्प करता है। इसमें हम डालेंगे ड्राई जिंजर का इतना सा पीस जो है वो आपने यूज़ करना है, मे बी इट्स लाइक मोर देन 1 इंच, तो वो हम यूज़ करेंगे। 2 इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बताया अभी। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इज छोटी इलायची। इसमें हम 2 छोटी इलायची यूज़ करेंगे। इसमें हमने 1.5 ग्लास ऑफ वाटर जो है वो यूज़ किया हुआ है। 2 छोटी इलायचीज़ जो है वो हम यूज़ करेंगे। छोटी इलायची जो है वो आपको डाइजेशन में भी हेल्प करती है, और साथ ही साथ में ये आपका कफ कोल्ड के टाइमिंग पे आपका इट्स एंटी इन्फ्लामेटरी नेचर, एंटीऑक्सीडेंट इन नेचर होती है, उसके लिए भी ये हेल्प करती है। नेक्स्ट हम यूज़ करेंगे इसमें तुलसी के पत्ते हमने पहले से वॉश किए हुए थे, तो इसमें हमने जस्ट रखा हुआ था, तो वी विल मेक यूज़ ऑफ तुलसी के पत्ते। अगर आप इसमें गार्लिक यूज़ करना चाहते हो, जिनको एस्थमेटिक इश्यूज होते हैं, आप इसमें 2 गार्लिक क्लोव्स जो हैं वो भी डाल सकते हैं, क्योंकि वो हमारे लंग्स को क्लीन करने में हेल्प करता है। और इसमें आप दिस गुड़ का इंटेक जो है वो ज़्यादा हम विंटर्स में यूज़ करते हैं, लेकिन जिनको पीएमएस इश्यूज़ हैं, जिनको पेनफुल मेंसेस रहते हैं और जिनके अभी मेंसेस नहीं आए हैं, बहुत डिलेड हैं, तो उनके लिए जैगरी इज़ अ गुड सोर्स, क्योंकि इसमें आयरन रिच होता है और ये स्वीटनेस भी दे देता है। जिन लोगों को ये काढ़ा वैसे पसंद नहीं है तो वो जैगरी डाल के इसमें बना सकते हैं। इसके बाद हम डालेंगे इसमें काली मिर्ची के हमने इसमें 5 से 6 रॉ ब्लैक पेपर को हमने यूज़ करना है, जो एस्थमा के लिए बहुत हेल्पफुल होता है। एंड इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा जीरा ऑल्सो। जीरा वैसे हम तड़के के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन जीरा जो है वो हमारी लंग क्लिनजिंग में हेल्प करता है, और इरेगुलर मेंसेस में तो वैसे ही, जैसे मैंने एक टाइम पे आपको वो जैगरी बॉल्स बनाए थे, उसमें भी ये इंग्रेडिएंट जो है वो यूज़ किया गया था। सौंफ जो है वो हमारी बॉडी में डाइजेशन इश्यूज़ में बहुत हेल्प करता है, और साथ ही साथ में हमारे कफ कोल्ड के टाइमिंग पे वायरल इन्फेक्शन जो है वो नहीं होने देता है। और एक हम इसमें डालेंगे अजवाइन काफ़ी गर्म होती है, और पीएमएस के इश्यूज़ में तो वैसे भी जब आपके स्टमक एक हो रहा होता है तो हमारी मदर्स कहती हैं कि अजवाइन वाला पानी पी लो, तो इसे हम इसमें थोड़ी सी अजवाइन जो डालेंगे, लाइक मे बी लाइक 1/4 इसमें हम डाल देंगे। ठीक है जी। सो इट्स वेरी स्मॉल इंग्रेडिएंट्स, छोटे छोटे इंग्रेडिएंट्स को यूज़ करना है, ज़्यादा कंटेंट में नहीं ले रहे हैं क्योंकि काफ़ी गर्म चीज़ें होती हैं। और इसमें हम ऑरिगेनो डाल देंगे। ऑरिगेनो जो है वो एंटी इन्फ्लामेटरी, ऑरिगेनो लीव्स आते हैं और ये आपको ईजिली अवेलेबल हैं, और इसके आप लीव्स भी आप यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास ये अवेलेबिलिटी आपकी ये एज अ ईजिली अवेलेबल आजकल आपको होता है। कैंसर पेशेंट के लिए ऑरिगेनो जो है वो बहुत हेल्पफुल होता है, उसको हम यूज़ करते हैं। ठीक है जी। सो इसको जस्ट आपने क्या करना है, आपने इसको, अभी पानी वैसे तो गर्म ही था, आप इसको टोटली प्रॉपर इसको बॉईल कर लेंगे। ठीक है। और जब तक ये बॉईल होगा, बॉईल होने के बाद इसका कंटेंट आप एक बार इसको शो कर दीजिए कि ये सारी इंग्रेडिएंट्स जो हैं अभी भी मिक्स हो रहे हैं। ठीक है। इसको टोटली हम मिक्स करेंगे प्रॉपरली। 10 मिनट्स तक आप इसको बॉईल कर सकते हैं, ताकि इसका सारा न्यूट्रिशन वैल्यू जो इसमें इन्हेंस हो जाएगा। तो 10 मिनट बाद इसको फिर आपने सीव कर लेना है ग्लास में, एंड देन यू कैन हैव इट वार्म फॉर्म में। मॉनसून्स के टाइमिंग पे आप इसको ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी हो उस टाइमिंग पे मत लीजिए, मे बी आपको उस टाइम पे एक्ने हो सकता है। और जिनको इरेगुलर मेंसेस का इश्यूज चल रहा है, उसमें ये आप अभी इवन इफ दैट इज़, अगर आपका समर्स है फिर भी आप ले सकते हो, ताकि आपकी मेंसेस रेगुलेशन जो है वो स्टार्ट हो सके। तो ये सारी इट्स अप्रॉक्सीमेटली 10 इंग्रेडिएंट्स हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो। अगर आप गार्लिक ऐड ऑन कर लोगे तो ये आपका 11th इंग्रेडिएंट हो जाएगा। सो ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे लिए एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीऑक्सीडेंट रिच फूड हैं, जो आपका बॉडी में कंजेशन, एस्थमा, इन सब चीज़ों को रिलीव करने में हेल्प करता है। कई लोग तो इससे स्टीम भी लेते हैं। इसकी स्टीमिंग से भी आपका कंजेशन जो है वो कम होता है और आपको कफ कोल्ड नहीं रहता है।
बच्चों के लिए अगर हम बात करें तो बच्चे ये टेस्ट ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, तो आप इन सब इंग्रेडिएंट्स को उनकी परांठी में, जैसे जो गुड़ वाली परांठी होती है उसमें आप गूंद के उनको दे सकते हैं, और वो परांठी अगर बच्चे खाते हैं तो उनको भी कफ कंजेशन जो है वो नहीं रहता है। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड कीप शेयरिंग। बाय बाय।